देश आत्मविश्वासानं प्रगतीपथावर वाटचाल करत असताना सुरक्षेचे सर्व पैलू मजबूत करणं अत्यावश्यक असल्याचं केंद्रीय गृहमंत्री अमित शाह यांनी म्हटलं आहे आज नवी दिल्लीत भारत मंडपम इथं आयोजित सीबीआय अर्थात केंद्रीय अन्वेषण ब्युरोच्या दोन दिवसांच्या संमेलनाचं उद्घाटन करताना बोलत होते देशातून पलायन केलेल्या गुन्हेगारांचं प्रत्यर्पण आव्हानं आणि रणनीती असा या संमेलनाचा मध्यवर्ती विषय होता भ्रष्टाचार गुन्हे आणि दहशतवाद याबाबत आपलं शून्य सहिष्णुतेचं धोरण असायलाच हवं असं सांगून फरारांभोवतीचे पाश आवळण्यासाठी सरकारनं उचललेल्या पावलांविषयी त्यांनी माहिती दिली नरेंद्र मोदीजी के प्रधानमंत्री बनने के बाद हमने किए हैं 2018 में बगोडा आर्थिक अपराधी अधिनियम हम लेकर आए इसके तहत सरकार को आर्थिक भगोड़ों को भारत में स्थित संपत्तियों का जब्त करने का अधिकार भी दिया गया लगभग लगभग चार साल के अंदर ही हमने दो बिलियन डॉलर की रिकवरी करी है ये बहुत बड़ी सिद्धि है मगर उसको और तेज गति से हमें आगे बढ़ाना है कायदे एकविव्या शतक क्रांतिकारी बदल संगित सीबीआई सहयोगाच प्रत्येक राज्य पुलिस प्रत्यार्पण प्रकरण विशेष विभाग असावा अशी सूचना ही बगोड़ों के, के डेटाबेस को हमने बहुत अच्छे तरीके से पूरे देश की पुलिस से साझा हो इस प्रकार का एक डेटाबेस बनाना चाहिए किस विषय में अपराध कर वो भागा है कहां पर स्थित है और देश में इसका नेटवर्क क्या है और वापिस लाने की प्रक्रिया कहां पर रुकी हुई है या कहां तक पहुंची है इसका एक बहुत साइंटिफिक डेटाबेस सभी देश की पुलिस एजेंसियों के पास रहना चाहिए नारको आतंकवाद गैंगस्टर और वित्तीय एवं साइबर अपराध ये चारों के लिए एक समन्वय करने वाला फोकस ग्रुप सभी राज्यों की पुलिस के अंदर प्रस्तापित करना चाहिए और आईबी और सीबीआई ने मैक के माध्यम से वो फोकस ग्रुप को गति देने का काम करना चाहिए केंद्रीय आणि राज्य पोलीस संस्थांचे वरिष्ठ अधिकारी या संमेलनात सहभागी झालेत पलायन केलेल्या गुन्हेगारांचा माग काढून त्यांना देशात परत आणायच्या उपाययोजनांवर यावर चर्चा अपेक्षित आहे यामध्ये गृहमंत्रालय आणि परराष्ट्र व्यवहार मंत्रालयासह अन्य भागधारकही सहभागी झाले आहेत था।